दोस्तों, ये गाय बहुत गरीब है। वह रोज नदी से मछलियाँ पकड़ती है और उसे बाजार में ले जाकर बेचती है और उसी से अपना गुजारा करती है। लेकिन एक दिन जब गाय जंगल से मछलियाँ लेकर आ रही होती है, तभी एक भालू उसे देख लेता है। वह गाय के पास आता है और उसे मार कर मछलियाँ छीन लेता है। गाय रोने लगती है और वह पुलिस को फोन करके बुलाती है। पुलिस वाले आ जाते हैं और गाय पुलिस वालों को रोकर सारी बात बता देती है। पुलिस वाले गाय की बात मान लेते हैं और फिर भालू को पकड़कर जेल ले जाते हैं। अरे ये क्या, आपने इस गरीब गाय के लिए 1 लाइक नहीं किया।